अगर हम कचरा ज्वालामुखी में डाल दें तो यह जलकर खत्म हो जाएगा, ऐसा आपको लग सकता है, लेकिन अधिकांश ज्वालामुखी केवल लावा के गड्ढे नहीं होते। मैग्मा आमतौर पर एक कठोर परत के नीचे गहराई में होता है और भले ही यह खुला होता, हजारों पाउंड कचरा फेंकने से लावा में हलचल पैदा हो सकती है। यह एक विस्फोट कर सकता है जो पिघले पत्थर और राख को हवा में उड़ा देता है। यह विशाल विषैला गैस के बादलों को छोड़ देगा जो मीलों तक फैल सकते हैं। इसलिए कचरे की समस्या को हल करने के बजाय हम एक खतरनाक समस्या पैदा करेंगे।